ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਮੈਂ ਹਾਂ ਪੰਕਜ ਕਪਾਹੀ ਔਰ ਏਜੰਡਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਜੁੜੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਰਕਾਰੀਆ ਸਰਕਾਰੀਆ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ ਨਿਊਜ਼ 18 ਦੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਣਾ ਸਰਕਾਰ ਕਿਆ ਸਾਹਿਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਅਹਿਮ ਮਹਿਕਮੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨੇ ਅਗਰ ਮੈਂ 4 ਸਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਬੇਘਰ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਛੱਤ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਦੇਖੋ ਜੀ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਜਦੋਂ ਬਣੀ ਸੀ ਸਾਡੀ ਮਨਸਾ ਵੀ ਇਹ ਸੀਗੀ ਪਰ ਸਮੇਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਹੀ ਪਟਿਆਲਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ 'ਚ ਮੇਰੇ ਇਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੇ ਹਾਊਸਿੰਗ ਐਂਡ ਅਰਬਨ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਨੇ ਕੋਈ 3 ਮੰਜ਼ਿਲਾ ਜਿਹੜੇ ਫਲੈਟ ਬਣਾਏ ਸੀ 170 ਉਹਦੇ 'ਚ ਫਲੈਟ ਸੀਗੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਮਦਨ 3 ਲੱਖ ਤੋਂ ਘੱਟ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਲੋਟ ਜਿਹੜੇ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣੇ ਸੀ ਫਲੈਟ ਬਣਾ ਕੇ ਔਰ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 124 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਸਿਰਫ 124 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ 2017 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਗਰੀਬ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਘਰਾਂ 'ਤੇ ਛੱਤ ਹੋਏਗੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਿਆ ਕਿ ਸਮੇਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚ ਕਈ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਵੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ EWS ਇਕਨੋਮਿਕਲ ਵੀਕਰ ਸੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਪਾਲਿਸੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਹੁਣੇ ਹੀ ਕੈਬਨਿਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕੀਤੀ ਆ ਔਰ ਇਸ ਸਾਲ 'ਚ ਅਸੀਂ 25,000 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਛੱਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਦਾ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾਇਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਊਗੀ ਔਰ ਉਹ ਪਾਲਿਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਲੋਕ ਵੀ ਇਹ ਬਣਾਉਣਗੇ ਔਰ EWS ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸਾਡੇ ਮੈਗਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਆਏ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ 5 ਏਕੜ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਸੀ ਉਹ ਰਿਜ਼ਰਵ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਇਕਨੋਮਿਕਲ ਵੀਕਰ ਸੈਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਣੀ ਆ ਪਰ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੈਗਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਈ ਲਿਟੀਗੇਸ਼ਨਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਔਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਏ ਹਾਂ ਔਰ ਉਹ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਇਕਨੋਮਿਕਲੀ ਵੀਕਰ ਸੈਕਸ਼ਨ ਲਈ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਣੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਸੀਂ 25,000 ਤੋਂ ਵੱਧ 'ਤੇ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ ਕੋਵਿਡ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪੋਲਿਸੀ ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਆਰਥਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਿਛੋਕੜ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇਗੀ ਅਗਲੇ 1 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇਗੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਪੋਲਿਸੀ ਵੀ ਲੈਂਦੀ ਗਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਇਕਨੋਮਿਕਲ ਵੀਕਰ ਸੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਉਹ ਵੇਖੋ ਅੱਜ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕਰਦੇ ਜਾਂ ਗਰੀਬ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਕਿਰਾਇਆਂ 'ਤੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਆ ਔਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੰਪਨੀਆਂ ਵੀ ਆਈਆਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ 1 ਏਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ 91 ਏਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਅਲਾਓ ਕੀਤੇ ਆ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਫਲੈਟ ਨਵੇਂ ਬਣਨੇ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਗਰੀਬ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਵੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਘਰ ਚੰਗਾ ਇੱਥੇ ਹਵਾ ਪਾਣੀ ਚੰਗਾ ਆਉਂਦਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ 1 ਏਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ 300 ਕਰ ਦਿੰਦੇ 400 ਏਕੜ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆਪਣੀ ਕਾਰਵਾਈ ਪੂਰੀ ਕਰੇ ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਵਾਂਗੇ ਇੱਕ ਸ਼ਹਿਰੀ ਵਿਕਾਸ ਨੂੰ ਹੁਲਾਰਾ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਮਹਿਕਮੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਲੋਕਲ ਬੋਡੀ ਮਹਿਕਮਾ ਦੋ ਮਹਿਕਮੇ ਅਗਰ ਜੁੜਨ ਤਾਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੱਕ ਪੋਲਿਸੀ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ ਸਮਾਰਟ ਸਿਟੀ ਜਲੰਧਰ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਲੁਧਿਆਣਾ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਕੁਛ ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿਟੀ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਸੂਬਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਔਰ ਸਮਾਰਟ ਸਿਟੀ ਨਾਮ ਹੀ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸਮਾਰਟ ਹੋ ਨਹੀਂ ਪਾਏ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇਖੋ ਉਹ ਲੋਕਲ ਬੋਡੀ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਉਹ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਸਵਾਲ ਆ ਇਹਦੇ 'ਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸੈਂਟਰ ਸਾਨੂੰ ਤੰਗੀ ਵੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਈਵਨ GST ਦੇ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਰੋਕ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਆ ਪਰ ਉਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਬਾਰੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਮਹਿਕਮੇ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਔਰ ਅਸੀਂ 3 ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਅਕੁਆਇਰ ਕੀਤੀਆਂ ਆ 1100 ਏਕੜ ਦੇ ਕਰੀਬ ਰਾਜਪੁਰੇ ਔਰ ਲੁਧਿਆਣਾ 'ਚ ਕੁੰਭ ਕਲਾ ਉੱਥੇ 1000 ਏਕੜ ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ 1500 ਏਕੜ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਸਾਡਾ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਦੇ ਕੋਲ ਸੀਗਾ ਬਠਿੰਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਵੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਲਿਸੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਵੀ ਆਊਗੀ ਸਾਰਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਹਿਰੀ ਵਿਕਾਸ ਜਿਹੜਾ ਚੰਗਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸੂਬੇ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਨਾਲ ਮੋਹਾਲੀ ਲੱਗਦਾ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਰੀਅਲ ਇਸਟੇਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੂਮ ਆਇਆ ਸੀ ਔਰ ਅਜਿਹੇ 'ਚ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਪਹੁੰਚ ਤੋਂ ਵੀ ਬਾਹਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੋਈ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਫਿਰ ਕੋਵਿਡ ਆਇਆ ਕਈਆਂ ਨੇ 2-2 ਕਰੋੜ ਦੇ ਘਰ ਲੈ ਲਏ ਕੱਟ ਹੋ ਗਏ ਰੇਟ ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੋਈ ਯੋਜਨਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮਹਿਕਮੇ ਨੇ ਇੱਕ ਸਕੀਮ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਲੈਂਡ ਪੂਲਿੰਗ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈਂਡ ਪੂਲਿੰਗ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮਾਲਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜ਼ਮੀਨ ਅਸੀਂ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 1 ਏਕੜ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਅਸੀਂ 1000 ਏਕੜ ਅਤੇ 121 ਗਜ਼ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਮਰਸ਼ਲ ਸੀਗਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਉਹ ਚੱਲਦੀ ਰਹੀ ਹੁਣ ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਰੋਕ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆ ਸਕਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਵੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਅਕੁਆਇਰ ਕਰਦੇ ਔਰ ਉੱਥੇ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕਰਾਉਂਦੇ ਫਿਰ ਉਹ ਮਸਲਾ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸਲਾਹ ਕੀਤੀ ਔਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ
क्योंकि 5000 एकड़ की साड़ी स्कीम सी जिहड़ी एयरपोर्ट तो जो बाहर निकलते हैं नाल आ उत्थे 5000 एकड़ ते जिहड़ा रेजिडेंशियल घर बनने सीगे ते उह फिर लोगों ने आके सानू भी बेनती की जी सानू वारा नहीं खांदा सानू ये जिहड़ी जगह 120 गज है इहनूं होर वधाओ नहीं तो असी नहीं ये लैंड पूलिंग तुहाडे नाल आउणा पैसे साढ़े को नहीं सी फिर असी वो सारा डिस्कस करके मसला उन्हां दा फाइनल कर लिया और हुण असी आउण वाले समें च जिथे साडे रेजिडेंशियल प्लॉट असीं कट्टांगे उत्ते 1000 एकड़ उन्हां नूं रेजिडेंशियल ते 200 गज जिहड़ा आ उह कमर्शियल देवांगे। लेकिन कोविड करके रियल स्टेट दे विच बहुत ज़्यादा सब तो ज़्यादा प्रभावित रियल स्टेट होया। देखो कोविड दे विच हर एक चीज़ ही प्रभावित हुई है रियल स्टेट भी होया उहदे लई असीं तकरीबन मेरा ख्याल पंजाब एक पहला सूबा होगा क्योंकि मैं उहदे च मुख्यमंत्री साहब नूं मिलिया सारे जिहड़े डिवेलपर सी उह भी चीका मारदे सीगे और कॉलोनाइजर भी रोंदे सी और क्योंकि इन्हां ने सानूं सरकार नूं अपनियां पैहां दीआं जिस तरह EDC वगैरह देनी हुंदी आ जां जिहड़े प्रोजेक्ट जिहड़े नवें लैंदे आ उन्हां ने सानूं किश्तां देणियां हुंदियां उह बड़े तंग आ गए साडा सारा काम रुक गया और मेरा ख्याल पंजाब पहला सूबा सी जिथे मुख्यमंत्री साहब ने जिहड़ी 6 महीने दी उन्हां दी किश्त सीगी उहदा व्याज माफ़ करता सी और उहदे करके वो लोग बड़े खुश होए और 6 महीने असीं उन्हां दी जिहड़ी किश्त सी उह भी अगे लै गए सां कि 6 महीने तुहानूं कोई नहीं किश्त देनी पऊगी वो जिहड़ी किश्त तुहाडी अगे चल जूगी जिहड़ा वो 6 महीने दा व्याज सी उह भी असीं छड़ता सी उहदे नाल उहदा सिट्टा इह निकलिया। अज्ज तुसीं फिर वेखो कि अजे कोविड खत्म नहीं होया पर साडे मोहाली दे विच खास करके इत्थे न्यू चंडीगढ़ इत्थे डिवेलपमेंट बहुत जोरां ते चल रही है और रेट भी बड़े इनक्रीज़ कर न्यू चंडीगढ़ दा तुसीं जिक्र कीता 100 एकड़ तो घट हाउसिंग प्रोजेक्ट जिहड़ा उत्थे लगाया नहीं जा सकता हरियाणे दी तर्ज ते कोई रियल एस्टेट नूं हंगारा देण दे लई कोई मेगा प्रोजेक्ट कुछ खास रियायतां जिहड़ियां उह दित्तियां जा सकदियां। इंज सीगा जी इह जदों प्रोजेक्ट उदों मैं जिस तरह तुहानूं कहा बूम आया उदों वड्डियां वड्डियां कंपनियां आईयां उन्होंने इत्थे आ के न्यू चंडीगढ़ दे विच खास करके अपनी 200 एकड़ जगह खरीद ली किसी ने 250 खरीद ली किसी 150 खरीद ली और वो डिवेलपमेंट बड़ी स्लो चल रही सी और असी भी ये बारे विचार किया और असी हुण जिहड़े जिहड़ा 100 एकड़ का मैगा प्रोजेक्ट सी उहनू 50 एकड़ च लैके आ रहे हैं और जिहड़े अफोर्डेबल लोग जिहड़े मिड जिन्हां नूं मिडल लोग कह दिंदे आ जां जिहड़े थलड़ी रेखा तो उत्ते आउंदे आ उन्हां लई अफोर्डेबल कॉलोनी की स्कीम लैके आ रहे हैं जिहड़ी 25 एकड़ दे विच बनाई जाऊगी। वो मेरा ख्याल है कि साडी हाउसिंग की जिदन मीटिंग हुई उहदे विच फाइनल हो जाऊगी क्योंकि हाउसिंग एंड अर्बन डिवेलपमेंट तो अलावा तुहाडे कोल वाटर रिसोर्सिज भी है। मैं अगर नहरी वाले पासे जावां तां पंजाब दे नहरी अते ड्रोनेज नैटवर्क बारे पूरा तुसीं विस्तार नाल करो क्योंकि जदों मीह पैंदा वै तां हड़ां वर्गे माहौल जिहड़े बन जांदे आ कहिंदे कि नहरां तां उस तरीके नाल डिवेलपमेंट जिहड़ी उह नहीं हो पाई। देखो जिहड़ा साडा टोटल नैटवर्क आ इत्थे इरीगेशन दा कनालां साडियां दी उहनां दी कोई लंबाई हैगी आ 14,000 किलोमीटर जिथे छोटिया वड्डिया नहर जड़ियाँ पा के इस तरह ड्रेनेज जी वो कोई 185-100 के करीब हैगी किलोमीटरों की लंबाई समय समय के नाल इन्हां दी लाइनिंग भी करते हैं कम जिथे जिथे लोड़ पैंदी करी भी जा रहे हैं। लेकिन सुधार लई कोई कदम चुके गए क्योंकि उस तरीके हड़ां दे विच साडा सिस्टम है कि हर साल असीं उहदी फ्लड कंट्रोल की मीटिंग करते हैं उहदे च क्योंकि दरिया बहुत लंबे ने और कच्चे आ अजे साडियां सारे थावां ते साइडां तो पक्के करन दी समर्था नहीं सी स्टेट दी इस करके दरिया चलदे सी दो चीज़ां हो गईयां एक ते दरियावां दी सफाई ना होण करके विच सिल्ट बड़ी जम गई सी असीं उह डीसिल्टिंग भी कर रहे हैं हुण असीं पॉलिसी लैके आए सन उहनां दे विचों जिथे जिथे दरियावां च ज़्यादा मिट्टी जां रेता चढ़ी आ उहनूं विचों कढ रहे हैं और दरिया साइडां नूं चले गए सी उहनां नूं कोशिश करांगे जदों डीसिल्टिंग कंप्लीट हो गई सेंटर दे विच आ जाणगे ये और इस तरह ही समय समय के नाल उत्थे जिथे लोड़ पैंदी आ उहदे नाल उहनां दी लाइनिंग उत्थे उहदी लाइट लाइनिंग करदे आ जां पत्थर दे नाल उहनां नूं जोड़दे आ कि गां जमीनां दा जिहड़ा नुकसान ना हो सके ड्रेनां दी सफाई कराउंदे आ इह साडा हर साल कम जिहड़ा चलदा रहिंदा। लेकिन मीह जदों पैंदा घग्गर सब तो वड्डा दुश्मन बन जांदा खेतां दे खेतां जिहड़े आ उभा के पूरी फसल लै जांदा कई सारे पिंड जिहड़े आ उह तबाह हो जांदे ने और हर वार इह कहा जांदा कि हरियाणा वाले पासे उहनां ने अपनी तां पक्की कर ली लेकिन पंजाब वाले पासे सरकार कुछ कदम नहीं चुकती। नहीं ऐसी गल नहीं सी असी भी 40 किलोमीटर का प्रोजेक्ट सोचा सीगा जिहड़ा इहनूं कंप्लीट कर देना सी इहदे विच जिहदे नाल साडी साइड भी ठीक हो जाणी सी साडा
पानी भी ठीक जाना सीगा, तुहानू प्रॉब्लम भी कोई नहीं सोनी, उहदे चों 21 किलोमीटर असीं कर चुके हाँ। बाकी अगले साडा काम शुरू होया ही सीगा, ते साडा ना सिस्टम हुंदा क्योंकि साडा हरियाणे नाल पानियां दे मसले बड़े आ, और उहदे वास्ते वाटर जिहड़ा सेंटर वाटर कमीशन आ उहने उत्ते रोक लाती सी, इस करके अगे उह साडा काम नहीं चल सकिया। लेकिन मसला किवें निबड़ेगा? तो जदों अहीं उहनां नूं अपील कीती आ कि सानूं वी इधर कर लैण दिओ, ते जदों मेरा ख्याल उह फैसला हो गया उदों अहीं कंप्लीट कर दांगे। बुढ़ा नाला सब तो वड्डी समस्या बनती है, बुढ़ा नाला दे कई सारे प्रोजेक्ट आते हैं, कभी कहें कि ये कर देंगे सफाई कर देंगे, इस बार भी नवा प्रोजेक्ट आया, लेकिन बुढ़े नाले की समस्या लुधियाना वासियों के लिए सब तो वड्डा कलंक बनया हुआ। बुढ़ा नाला च गंदा पानी जाता जी, वो कोई फैक्ट्रिया का चला गया, सीवरेज का पानी चला गया, गंदा पानी इन्ना ज़्यादा नहीं सी हुंदा, वो खड़ा रहिंदा पानी उत्थे, और उहदा निकलदा भी काम मुश्किल हुंदा सी, पर सानू लोकल बॉडी डिपार्टमेंट ने यह कहा कि सानू इत्थे पानी दिओ जिहदे नाल पानी निकलता जाए, जिहड़ी उत्थे खलो के पानी की स्मैल आउंदी आ उहदा फर्क है। बाकी प्रोजेक्ट लोकल बॉडी कर रही है, लोकल गवर्नमेंट कर रही है, मेरा ख्याल बुढ़े नाले का काम भी जल्दी कंप्लीट हो जाऊगा, पर असी 200 क्यूसिक पानी उहनू उहदा प्रोजेक्ट साडा कंप्लीट। उम्मीद करिए कि लुधियाने लोगों नू मुश्किल नहीं आएगी बुढ़े नाले किन्नी देर तक? मेरा ख्याल है कि जल्दी जिदण ये प्रोजेक्ट सारे कंप्लीट हो गया और पानी असी 200 जिहड़ा क्यूसिक उहनां नू देणा आ, जिहड़ा सफाई लई उह पानी लंघिया करेगा, पानी उत्ते किते खड़ेगा ना, वो जल्दी असी कंप्लीट कर देना, अपना पानी देना शुरू कर देंगे। कई बार ये भी कहा जाता है कि नहरां का पानी जिहड़ा वह वो शहरां दे विच जाएगा, साफ सुथरा पानी जाएगा, उस दे लैके की कुछ तैयारी जिहड़ी वो की जा रही है? देखो उहदे लई सानू पैसों की बड़ी लोड़ आ, सेंटर नूं असी लिख के भी भेजिया कि सानू जिहड़े प्रोजेक्ट अहीं पानी हुण जिहड़ा थलड़ा खराब हुंदा जांदा आ उहदे वास्ते सानू जिहड़ा तुसीं फंड्स दिओ, पर अजे तक कोई हो ही नहीं, योजना साड़ी हैगी आ, जिनी जिनी साड़ी समर्था उहदे नाल असीं पूरे करी जावांगे। क्योंकि तुसीं जमीन दे पानी दा जिक्र कीता, जिथे गंदला हो रहा हेठां भी सब तो ज़्यादा जा रहा वा, उसनूं रोकण दे लई कोई सरकार सोच रही है? क्योंकि पंजाब मुख्यमंत्री भी लगातार ये कहिंदे रहे है, चिंता जाहिर करते रहे है कि जो हालात बने हुए है पंजाब जिहड़ा वा कितें राजस्थान वर्गी हालत ना बने। इंज सीगा जी, पहले इत्थे ना साडे कोई अथॉरिटी नहीं सी बनी पंजाब दी, सेंटर वाटर अथॉरिटी हुंदी सीगी, कोई भी चीज़ सी उत्थों सेंटर वालों सानू फैसला आउंदा सीगा, इस करके आ मेरा ख्याल अजे 7-8 महीने ही होए आ असी अपनी पॉलिसी बनाई आ, जिहड़ी पंजाब रेगुलेटरी अथॉरिटी आ उहदा काम ही होगा कि कित्थे पानी थले जा रहा उहनू बचाउण दे की उपराले करने आ। इस तरह असी जिहड़ा पानी नीचे जा रहा एक इजराइल दी कंपनी दे नाल 1.5-2 साल हो गया साडा समझौता होया, वह भी इत्थे सारे सर्वे कर रहे आ, उन्हें रिपोर्ट भी थोड़े समय दे विच दे देनी आ, थोड़े दिनां च ही मेरा ख्याल दे देनी आ, कंप्लीट हो चलिया काम, और साडी जिहड़ी अपनी अथॉरिटी उह भी इहो चैक करूगी कि पानी नूं किस तरह बचाया जा सके, और जिथे लोड़ नहीं हैगी उत्थे कोई नवे ट्यूबवैल ना लाए जाण। किवें बचाया जा सकदा इस वेले सरकार दे कोल कोई प्लैन है? मैं दसण डिया जी, असीं अथॉरिटी बनाई, उन्होंने जिम्मेवारी ये दिती आ कि सारी रिपोर्ट दे, एक सानूं इजराइल दी कंपनी ने रिपोर्ट आ दी, उदों बाद जो फैसला जो रिपोर्ट आऊगी उहदे मुताबक कीता जाऊगा। एक कंडी कनाल का मुद्दा सब तो ज़्यादा भखिया रहा है, हर वार ये मुद्दा जिहड़ा रहिंदा है, उसनू लैके कोई मुकम्मल योजना है? कंडी कनाल का बड़ा पुराना प्रोजेक्ट है जी, पर मैं अफसोस ना एक गल कहनी चाहुंदा कि अजे तक असीं वो टेलां ते पानी नहीं जिहड़ा पहुँचा सके, उहदा रीज़न सी असीं एरकां प्रोपर उहदा सर्वे कराया, मैं आप भी मौके ते जाके वेख्या सीपेज बड़ी सी, वह पानी जिहड़ा थल्ले चल जांदा सीगा जिहड़े पहले दो हिस्सिआं चों कंडी कनाल बनी सी, और मेरा ख्याल है कि 50 किलोमीटर तो अगे पानी जाता ही नहीं सी, उत्थे ही सीपेज हो जाती सी, उहदे वास्ते असीं शुरू कर दिता 15 करोड़ एरकां ला रहे हैं, उहदे च कोई 8-9 किलोमीटर दी असीं कंप्लीट कर देना 31 मार्च तक उन्होंने को टाइम सीगा। एक माइनिंग विभाग तुहाडे कोल है, माइनिंग तो बगैर मैं तुहानूं थोड़ा जिहा भी दस दवां कि साडे जिहड़े सीगा UBDC दा बुराल सी जिहनूं अपर बारी दुआब सिस्टम कह दिंदे आ, उह साडे खास करके माझे दे विच आ जिहड़ा जिहनूं पानी फीड करदे आ गुरदासपुर अमृतसर ते तरन तारण, और उहदे वास्ते भी असीं प्रोजेक्ट बना के भेजिआ, पर अजे तक सानूं उधरों कोई सेंटर गवर्नमेंट नूं भेजिआ तुसीं? सेंटर गवर्नमेंट नूं, ते मुलाकात करोगे? मैं करांगा जी, मैं अगे भी करके आया, पर असीं इक उहदे च वक्खरियां वक्खरियां ब्रांचेज ने, लाहौर ब्रांच आ, पर साडी सरकार नूं मैं बेनती कीती सी कि इत्थे 30 साल तों कोई काम नहीं सी होइआ, और सारियां लाइनां जिहड़ियां नहरां कच्चियां ने और विच सिल्ट जमी आ, जिहड़ी उहनां दी पानी साडे कोल हैगा आ कपैसिटी उहनां दी 60-60% रहि गई आ, क्योंकि फंडस ते घट करके असीं उह 30 सालां तों उहनूं कदी किसे ने ध्यान नहीं दित्ता, वो लाहौर ब्रांच का असी प्रोजेक्ट मंजूर कराया जिहड़ा साडा शुरू हो गया,
और उदे च असी गुरदासपुर तो शुरू होंदा ते अमृतसर च आके वो ब्रांच जिहड़ी खत्म होंदी उहदे च जिन्नियां नहरां आउणगियां वह सारियां ही लाइनिंग जिहड़ी उहदी जल्दी कर रहे हैं। SYL नूं लैके इस बार हरियाणा दे खजाना मंत्री मुख्यमंत्री ही ने जो खजाना मंत्री ने मनोहर लाल होरी उन्होंने SYL लई भी बजट रखा। देखो SYL जो मर्जी रहे साढ़े को पानी नहीं है, असी पानी पहलों पंजाब का अपना पूरा करिए जां वो पुराना समा सीगा जदों ये फैसले हुए उदों दरियावां दा कोई हाल नहीं सी, पता नहीं जदों गल्लां होईयां जदों साही रीजनिंग करे सुप्रीम कोर्ट फैसला सुना चुकी केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट सुना चुकी पर अं फिर जाके अपनी अपनी प्ली लैंदे आ अपना हुण भी सुप्रीम कोर्ट पेंडिंग पिया। उन्होंने सानूं कहा सीगा कि सुप्रीम कोर्ट ने हुण कहा कि स्टेट दोवें स्टेटां आपो च बह के फैसला करन, लेकिन जो उन्होंने बजट रख लिया बजट की करनगे, बजट नूं रख के कहिंदे असीं नहर बनावांगे उधर कित्थे बनाउणगे उह, उन्होंने तो अपने पास थोड़ी बहुत ही बनाई है साढ़े पास है ही नहीं, बजट उन्होंने रखना बजट तो असी रखांगे जे असी बनाउणी आ कि पंजाब दे विचों पानी नहर बनूगी तो अगे जाऊगा, उन्होंने बजट पता नहीं कहदा रख लिया। पर जिन्ना चिर मुख्यमंत्री साहब की बैठक भी हुई है कैप्टन साहब ने मीटिंग भी हुई है कैप्टन साहब ने अपनी रीजनिंग भी दसी है, मैं भी नाल बैठा भी साढ़े को नहीं है। अच्छा साढ़े ऑफिसर्स की मीटिंग हुई है चीफ सैकटरिया की भी हुई है सुप्रीम कोर्ट तो यो आता नबेड़ा किवें होएगा, नबेड़ा यो आ जी उन्हां नूं जमुना चो पानी मिल गया उन्हां नूं नहीं ध्यान देना चाहिए, नहीं तो साडा हिस्सा भी उधरों बनता सानूं उधरों दे देण साडा काम पूरा हो जाता, तो जे वो चीज़ा सारियां पालन जिहड़ा साडे को मंगदे उदों बाद तो जमुना चो उन्हां ने लेना उन्हां नूं लोड़ ही नहीं। और फिर दूजी चीज़ जे एकड़ दे हिसाब नाल वेख्या जाए उन्हां को हरियाणे को अगे साडे नूं पानी ज़्यादा, उन्हां दा तो बनता ही नहीं साडे को, जिन्ना दे रहे उन्ना ठीक है होर नहीं दिता जा सकता। क्योंकि माइनिंग विभाग तुहाडे कोल और माइनिंग नूं लैके अकाली दल की सरकार से उस वेले भी सब तो ज़्यादा सवाल चुके जाते सी, तुहाडी सरकार रही तुहाडी सरकार वेले भी सब तो ज़्यादा सवाल चुके जा रहे हैं, कहिंदे कि इलीगल माइनिंग सब तो ज़्यादा होंदी है, अफसर इनवॉल्व होंदे है, लोकल विधायक इनवॉल्व होंदा है और सरकार सिर्फ देखती है, मुख्यमंत्री हैलीकॉप्टर तो एक बार देख के चले गए लेकिन मसले का हल होया नहीं, इलीगल माइनिंग उस तरीके नाल ही। देखो इंज सीगा इहदे च कोई शक वाली गल नहीं कि इलीगल माइनिंग होंदी सी, पुरानी 10 साल दे झाती मारो अकाली दल की सरकार ते उदों कली कली खाडे नीलाम करदे सी और इन्हां दे अपने चेते ही समझ लो मैं तो कहूँगा जां जिहड़े करदे सी उह जिन्नियां क खड्डां जिन्नी पंजाब की समर्था सी उदों दसवां हिस्सा भी खड्डां नीलाम नहीं सी करदे, तो जदों दसवां हिस्सा नीलाम नहीं करनी अज पंजाब नूं मान लो 4 करोड़ टन चाहीदा माल तो असीं उहदी नीलामी करिए सिर्फ 40,000 दी ते बाकी जिहड़ा 360,000 उह इलीगली होगा, इस करके उदों इलीगल माइनिंग होंदी सी इहदे च कोई शक नहीं। साडी असी जदों साडी सरकार बनी असी भी सुधार लियाउण दी कोशिश कीती पर 2 साल सानू भी लग गए, 18 दे विच असी नवीं पॉलिसी लैके आए और नवीं पॉलिसी दे विच असी 7 क्लस्टर बनाए, रेट असी फिक्स करता भी जिहड़ा पिट हैड तों जिथों माल चुकना उत्थों 9 रुपये तो वध फुट जिहड़ा ठेकेदार नहीं वेच सकूगा 9 रुपये फुट दे हिसाब नाल। इलीगल जिहड़े करदे सी लोग जिन्हां ने 10-12 साल मौजां लईयां सी उन्हां ने कोर्ट च गए कोर्ट चों जाके तो स्टे ले लिया, सानू 7 महीने लगे आ असी रिक्वेस्ट की कि साडी नवीं पॉलिसी आ साडा नुकसान हो रहा स्टेट का सानू 35-36 करोड़ तो वध साल का आउंदा नहीं तो साडी नवीं पॉलिसी के तहत असी सोचा सी कि असी 300 करोड़ तो उपर जावांगे, असी कोर्ट नूं दस्या कोर्ट ने चलो वो स्टे वकेट करता, सानू 7-8 महीने लग गए और 19 च जाके असी 19 दे एंड ते असी जिहड़ी ऑक्शन अपनी जिहड़ी आ ये कंप्लीट की और उहदे च साडा टारगेट सीगा 306 करोड़ का, पर साडी अचीवमेंट जिहड़ी इस साल की हुई आ वो 250 करोड़ हुई है। उहदा कारण यह आ कि तुसीं वेखो एक पासे ते 35 करोड़ साल का आउंदा सी, अज असीं 250 करोड़ नूं पहुँच गए, 300 नूं पहुँचना सी, कोविड के 52 दिन आ के कई होर चीज़ा भी आ गई सीधे करके साढ़े 50-55 करोड़ घट गए, पर नैक्सट ईयर जिहड़ी साडी पॉलिसी सी 3 साल की पॉलिसी सी 7% हर वारी इनक्रीज़ सी, अगले साल आ जिहड़ा साल हुण चल रहा ये असी 325 करोड़ नूं पहुँचांगे और साडा टारगेट और कोई हुण सानूं दिक्कत नहीं गई सारा काम भी। तुहानूं लगता है कि हुण इलीगल माइनिंग नहीं हो रही? देखो इलीगल दा जिहड़ा चोरी तो 19-21 जिहड़ी आ तुसीं कोई नहीं हुण सारी रात ते कोई ध्यान नहीं रख सकदा, बट फिर भी तुसीं ये इत्थों हिसाब-किताब अपना लाओ कि जदों इलीगल माइनिंग उदों होंदी होऊगी जदों सरकार नूं 35 करोड़ आउंदा सी कि इलीगल माइनिंग उदों होऊगी जदों 300 करोड़ आउणा। लेकिन कहिंदे अजे भी लोकल MLA लोकल अफसर इनवॉल्व हुंदे है, परची सिस्टम हुंदा है और इसे करके देखो मेरी गल सुन, चाहे सतलुज होवे मैं तुहानू इहो ही गल करनी चाहुंदा, लोकल MLA उदों हुंदे होणगे जदों पैसे घट आउंदे सी सरकार नूं, जे असीं अज 300 करोड़ लैणा सानूं पता साडा टारगेट आया इन्नी इत्थे पंजाब दे विच विक्री होणी आ
ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਐਮ ਐਲ ਏ ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇਨਵੋਲਵ ਹੈ। ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਲੀਗਲ ਮਾਈਨਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾ ਰਹੀ? ਨਹੀਂ, ਇਲੀਗਲ ਮੈਂ ਅਜੇ 19 ਕੁ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦਾ ਤਾਂ ਕੰਮ ਹੀ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਦੋਂ ਸਾਡੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਰੌਲਾ ਪਾਈ ਜਾਣਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਪਰਚੀ ਸਿਸਟਮ ਹੈ, ਪਰਚੀ ਸਿਸਟਮ ਪਰਚੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਪਰਚੀ ਕੰਪਿਊਟਰ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲਦੀ ਆ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਪੋਰਟਲ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਡਾ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਤਿਆਰ ਆ। ਸਿਰਫ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਖਰਾਬੀ ਜੀ ਆ ਗਈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਿੱਦਣ ਪੋਰਟਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਉਦਣ ਤਾਂ ਪਰਚੀ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਉਦਣ ਤਾਂ ਲੋਕ ਔਨਲਾਈਨ ਵੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਲਈ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਤਾਂ ਔਨਲਾਈਨ ਅਪਲਾਈ ਕਰਕੇ ਵੀ ਉਹਦੀ ਆਪਣੀ ਸਮਾਨ ਲੈ ਸਕਦਾ। ਅਗਰ 2022 'ਚ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਤਿੰਨ ਕੰਮ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਓਗੇ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੀਤੇ ਆ, ਪਹਿਲ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਉਹ ਕੰਮ ਹੋਣਗੇ, ਕਿਹੜੇ ਉਹ ਮੁੱਦੇ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ 5 ਸਾਲ 'ਚ ਇਹ ਕੀਤਾ ਵੈ ਔਰ ਇਸ ਕਰਕੇ 2022 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਵਾਪਸੀ ਕਰੋ? ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਣੀਆਂ ਅਚੀਵਮੈਂਟਾਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੀਆਂ। ਔਰ ਮੇਨ ਸਾਡਾ ਮਾਈਨਿੰਗ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਬਣੂਗਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 10 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 400 ਕਰੋੜ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ, ਅਸੀਂ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 300 ਕਰੋੜ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ। ਔਰ ਇਹ ਬੜਾ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਆ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡਾ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸਾ ਬਣਦਾ ਸੀ ਉਹ ਕੌਣ ਖਾ ਗਿਆ, ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ, ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ 2100-2200 ਕਰੋੜ ਹੋਰ ਬਣਦਾ ਸੀ ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ? ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਹਿਕਮੇ 'ਚ ਇੰਨੀ ਸਿਰਦਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ 2022 'ਚ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਮੈਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗਾ ਫਾਈਨਾਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਬਣਾਓ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਹਿਕਮਿਆਂ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕਿ ਅਗਰ 2022 'ਚ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਇਹੀ ਮਹਿਕਮੇ ਦੇ ਦਿਓ? ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਪਰ ਮੈਂ ਸੈਟਿਸਫਾਈਡ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਨਾਲ ਵੀ ਸੈਟਿਸਫਾਈਡ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨਾਲ ਵੀ ਸੈਟਿਸਫਾਈਡ ਹਾਂ, ਆਪਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੀਆਂ ਅਚੀਵਮੈਂਟਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਸੈਟਿਸਫਾਈਡ ਹਾਂ। ਧੰਨਵਾਦ। ਤਾਂ ਏਜੰਡਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਰਕਾਰੀਆ ਹੋਰੀ ਜੁੜੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਹਿਕਮੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਦੇ ਜੋ ਸਵਾਲ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਵੀ ਜਵਾਬ ਬੜੇ ਬੇਬਾਕੀ ਨਾਲ ਦਿੱਤੇ। ਔਰ ਨਿਊਜ਼ 18 'ਤੇ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਜਾਰੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਧੰਨਵਾਦ।